दोस्तों ये जो आपने ट्रैक्टर जैसी आवाज़ सुनी है ये टाइमिंग चेन की आवाज़ थी। टाइमिंग चेन लूज होने की वजह से इस तरह की आवाज़ आती है। तो इस वीडियो में हम देखेंगे इस आवाज़ को कैसे ठीक करना है और टाइमिंग चेन लूज क्यों होती है। मैं आपको बताता हूँ स्टोरी क्या है। कुछ दिन पहले मैंने हेड को खोला था इस बाइक के और उसमें मैंने टाइमिंग चेन को चेंज नहीं किया था। ठीक है, जब भी हम हेड खोलते हैं हमें टाइमिंग चेन ज़रूर चेंज करनी चाहिए क्योंकि टाइमिंग चेन एक बार अपनी पोजीशन से हटते ही लूज़ हो जाती है। ठीक है, तो अगर आपके पास वक्त नहीं है तो आप एक काम कर सकते हैं। सिंपली मैं आपको बताता हूँ किस तरह से। तो सबसे पहले जो अपना पुराना चेन टेंशनर है उसको खोल लेना है। ठीक है, इस तरह से आपका चेन टेंशनर होता है और इधर एक स्क्रू टाइप से होता है। इसको जैसे हम क्लॉकवाइज करेंगे तो ये अंदर जाएगा, मतलब इसको अंदर जाएगा तो टाइमिंग चेन लूज़ होगी। ठीक है, उसको छोड़ देंगे हम, ये अपने आप ऑटोमेटिकली बाहर आएगा। ये ऑटोमेटिकली एडजस्ट होता है, चेन को ऑटोमेटिकली टाइट रखता है। अगर इसमें प्ले है, देखिए जैसे मैं दबा रहा हूँ इसमें प्ले आ रहा है, तो आप इसकी जगह नया टेंशनर यूज़ करें। ठीक है, तो नया टेंशनर में करना मुझे ये है कि एक बोल्ट को लेकर इसको वेल्ड करा लेना है। तो मेरे पास एक पहले से रखा हुआ था, तो इस तरह से वेल्ड होकर इसकी थोड़ी सी हाइट जो होती है वो बढ़ जाती है। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ, अंदर ये पैड है और पैड के उस तरफ टाइमिंग चेन है। तो यहाँ पर मैं इसको लगा देता हूँ वापस। ये अपना पुराना है, नया वाला लग चुका है। और अब आप देखिए बाइक स्टार्ट करने के बाद इसकी आवाज़ ओवरऑल पहले से काफ़ी स्मूथ है, काफ़ी हद तक नॉर्मल हो चुकी है। देखिए अभी हुआ क्या है कि ये हमारा जो पैड था सपोर्टिव, ये भी घिस जाते हैं काफ़ी टाइम होने के बाद और चेन भी हमारी लूज़ हो जाती है। कभी हॉट और कभी कोल्ड, हाई एक्सट्रीम पर टेम्परेचर पर बाइक चलती है। और एक बात और है, क्योंकि एक बार आप टाइमिंग चेन को अपनी पोजीशन से हटा देते हैं तो वो लूज़ हो ही जाती है। तो यहाँ पर सिंपल यही है, आप जितना स्पेस घिसने की और इसकी वजह से कम हुआ है उसको फिल करेंगे एक बोल्ट लगाकर। बोल्ट ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए, 4 पॉइंट समथिंग mm का है ये। सो दोस्तों आपको जो बोल्ट हो जो आप लगाएं वो ज़्यादा बड़ा ना हो, क्योंकि ज़्यादा बड़ा बोल्ट लगाने से चेन कुछ ज़्यादा ही टाइट हो सकती है, मतलब वो अंदर जाकर टच भी हो सकती है। तो उसकी वजह से चेन टूट भी सकती है। अगर टाइमिंग चेन टूट गई तो आपका बहुत ज़्यादा लॉस हो जाएगा। वैसे मैं इस ट्रिक को रिकमेंड तो नहीं करता हूँ, पर अगर आप इंजन ऑयल पूरा रखें और बाइक को काफ़ी एक्सट्रीम लेवल पर नहीं चलाते हैं तो आप ये ऐसे कर सकते हैं। ओनली सिटी राइड करते हैं, ठीक है, तो कर सकते हैं, ओके है। सो दोस्तों अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, किसी भी तरह का कोई डाउट है, इशू है, तो डिस्क्रिप्शन मेरा नंबर है, आप मुझसे बेझिझक पूछ सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है तो वीडियो को यहीं क्लोज करते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।